ये स्नैक मॉनसून सीरीज़ का डे 2 स्नैक है। स्विस की पेस्ट्री शीट्स आती हैं, मैंने ये लिए हैं। अगर आपके पास ये नहीं है सो आप नॉर्मल अपना खुद मतलब मैदा का डो भी ले सकते हो और इसके अंदर ना चीज़ रख दो। अगर आपके पास चीज़ नहीं है और नहीं खा रहे आप सो आप पनीर वगैरह कुछ भी अंदर रख सकते हो और इसको अच्छे से ना मैदा की स्लरी में और ब्रेड क्रम्स में कोट कर लो। और मॉनसून में से ये ना बहुत टेस्टी लगता है इवनिंग स्नैक में। एक बार ना इसको ट्राई करना और लाइक करना और मुझको कमेंट में बताना आपको कैसा लगा। और